Welcome in Nagesh Karajgi Orchid School. Today we are going to study chapter number 3, drainage in 9th standard. So in this lesson we are going to study the terms or topics. First one, drainage basin. Next, drainage system in India. Third one, Himalayan river, and fourth one, peninsula rivers. So let's start with our mind map. So first one, our Indian rivers are very important because it's a very good source of fresh water in our India. So Indian rivers are classified into two group or into two part, Himalayan river and peninsula rivers. See, the Himalayan river, their source of origin in the Himalaya, and peninsula river, the source of origin on the peninsula plateau. So Himalayan river, mostly in this lesson we are going to study three Himalayan river. First one, Indus river, second one, Ganga river, and third one, Brahmaputra river. And on the peninsula plateau we are going to study major six rivers, Mahanadi, Godavari, Krishna, Kaveri, Narmada, and Tapi. So let's see in detail about the Indian river. So jaise hum dekhenge, now first one, what is the meaning of drainage? Or see, Indian map is here, and in this Indian map our Indian rivers, first one, Himalayan rivers jo hai unka source hai Himalaya, and Himalaya se origin hoke they flowing in the different direction. So Indus is the first important river which originate here on the Himalayan area. Then Ganga is second important river, and Brahmaputra is third important river which originated in the Himalayan mountain. Agar iske alawa aap dekhoge, some peninsula river also occurred in the southern side. So first one, what is the meaning of drainage? So drainage means what? The area which drained by single river and its tributaries, it is called drainage basin. Matlab ek river aur uske bahut sare tributaries, they flowing in same direction, they drained lots of area. जो भी एरिया वो ड्रेन करते हैं वो एरिया को हम कहेंगे ड्रेनेज बेसिन एरिया. नेक्स्ट वन, वाटर डिवाइड. सेकंड कंसेप्ट इन योर टेक्स्ट बुक, इट इज कॉल्ड वाटर डिवाइड. वाटर डिवाइड मीन्स वॉट? दैट वन अपलैंड एरिया, दैट सी हियर इन द इमेज हियर, दैट अपलैंड एरिया इट्स डिवाइड और इट्स सेपरेटेड टू ड्रेनेज सिस्टम. अगर आप देखोगे, स्ट्रीम ए इज हियर एंड स्ट्रीम बी इज हियर, एंड that because of this upland sector or upland part, these both rivers, they separated from each other, it is called, that middle portion is called water divide. So students, clear the term drainage means what? Drainage means one single river and its tributaries, they drained large area, it is called drainage basin. Or humne dekha water divide, that middle upland area separated two drainage system, and it's called water divide. Now next one, see here, it is called some feature made by rivers. See, in the upland area, the source of river, in the most of the river, they are originated in the top of the mountain area. So in the river source, when it's originate in this mountain, mostly waterfalls they found in this upper portion area. Here it is called upper course, और ये जो river का middle course है, और last वाला it is called lower course of river. In the upper course, river formed waterfall. So जब river ऊपर से नीचे आती है, at the time of flowing river water, जो water का speed होता है, is very high speed water, and because of that, in that way formed lots of waterfalls, gorges also found in that एरिया. जैसे ही रिवर मिडल कोर्स में आएगी, सम ट्रिब्यूटरीज दे ज्वाइन दिस रिवर, जो रिवर्स के आसपास से कुछ ट्रिब्यूटरीज आएंगे और वो जो मेन रिवर को ज्वाइन करेंगे, दिस ट्रिब्यूटरीज दे हैव शोन हियर, दे फॉर्म ऑक्सबो लेक इन द मिडल पोर्शन, एंड इन द लास्ट पोर्शन फ्लड प्लेन, डेल्टा, इस्चुरीज एंड रिवर माउथ, एंड लास्ट दैट रिवर इज मिक्सड इन द ocean. So the work of river is started from that mountain area, and end mein wo jaake kya karegi, ocean ya sea mein
मिक्स हो जाएगी. सी, ड्रेनेज सिस्टम इन इंडिया इज ब्रॉडली क्लासिफाइड और डिवाइडेड इनटू टू मेजर ग्रुप. फर्स्ट वन हिमालयन रिवर एंड सेकंड वन पेनिनसुला रिवर. अगर आप इंडियन रिवर की बात करोगे, इंडियन ड्रेनेज की बात करोगे, सो इंडियन रिवर्स इज मोस्टली डिवाइडेड इनटू टू मेजर ग्रुप. एक होगा हिमालयन रिवर्स एंड सेकंड वन इट्स अ पेनिनसुला रिवर. सी इन द माइंड मैप, इंडियन रिवर्स हियर हिमालयन एंड हियर पेनिनसुला रिवर्स. इन द हिमालयन रिवर्स थ्री मेजर रिवर्स आर देयर. फर्स्ट वन इंडस रिवर, इट इज ऑल्सो कॉल्ड सिंधु नदी और सिंधु रिवर. सेकंड वन गंगा रिवर. गंगा तो सभी को पता है, गंगा इज द होली रिवर और पवित्र रिवर बोलते हैं हम. एंड लास्ट वन ब्रह्मपुत्र रिवर, ऑल्सो अ पार्ट ऑफ हिमालयन रिवर्स. देन वेन वी कम्स हियर इन द पेनिनसुला रिवर्स, दैट पेनिनसुला रिवर्स आर क्लासिफाइड वेस्टर्न फ्लोइंग एंड ईस्टर्न फ्लोइंग. वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स, दे आर फ्लोइंग इन द वेस्टर्न साइड एंड टर्मिनेट्स इन द अरेबियन सी. नर्मदा एंड तापी, दे बोथ फ्लोइंग इन द वेस्ट डिरेक्शन और ये जाके अरेबियन सी में मिलते हैं. बट इन द ईस्टर्न साइड, ईस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स गोदावरी, कृष्णा, कावेरी एंड महानदी, दे आर फ्लोइंग इन द ईस्टर्न डिरेक्शन एंड दे डिस्चार्ज इन द बे ऑफ बेंगाल. सी वॉट आर द डिफरेंस बिटवीन हिमालयन रिवर एंड पेनिनसुला रिवर. द डिफरेंशियस बिटवीन हिमालयन एंड पेनिनसुला रिवर, हिमालयन रिवर्स आर ओरिजिनेटेड फ्रॉम द ग्लेशियर्स. यस, वी ऑल नो दैट. इन अवर लास्ट लेसन वी हैव लर्न दैट हिमालया इज टोटली आइस कवर्ड एरिया. मेनी ग्लेशियर्स आर फाउंड इन द हिमालयन रीजन एंड द सोर्स ऑफ वॉटर ऑफ दिस हिमालयन रिवर्स आर द ग्लेशियर्स. और एट द टाइम ऑफ समर सीजन दैट ग्लेशियर्स स्टार्ट टू मेल्ट एंड रिसीव्ड रेन received water to this Himalayan river, and at the time of monsoon or at the time of rainy season पानी जो है वो बारिश की वजह से मिल जाता है. But here in the Peninsula river, the river are originated from the plateau. So in last lesson we have also learned Peninsula plateau or Deccan plateau. So this Peninsula rivers, the source of origin or originating on the plateau area or Deccan plateau. Next differentiates of the Himalayan river, it's a catchment area very large, means these rivers are very lengthy, they drain lots of area, and that's why large catchment area of this Himalayan river. But Peninsula river's catchment area is very small. अगर आप पेनिनसुला रिवर देखोगे तो वो बहुत कम लेंथ की है या बहुत छोटी नदियाँ है, सो दैट्स वाई उनका जो एरिया है वो बहुत ज़्यादा शॉर्ट है. देन थर्ड वन हिमालयन रिवर्स, दे मोस्टली एंगेज और इरोड मोस्ट ऑफ द प्लेस एंड इरोजन एक्टिविटी इज़ वेरी हाई इन द हिमालयन रिवर. क्योंकि ये रिवर्स जो है वो माउंटेन से आ रही है, दैट्स वाई इरोजन, वेदरिंग और डिपोजिशन प्रोसेस इज़ वेरी हाई इन दिस हिमालयन रिवर. बट कंपेयर टू पेनिनसुला रिवर एंगेज्ड इन लो इरोजन एक्टिविटी. देन फोर्थ वन, दिस हिमालयन रिवर्स आर यूजफुल इन इरीगेशन ऑल्सो. पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, दे आर यूजिंग दिस हिमालयन वाटर फॉर इरीगेशन पर्पज ऑल्सो. बट दिस पेनिनसुला रिवर दे आर नॉट यूजफुल इन इरीगेशन. नेक्स्ट वन एग्जाम्पल, हिमालयन रिवर का हमने देखा इंडस एंड गंगा, एंड पेनिनसुला रिवर्स का हमने देखा दैट इज गोदावरी, कृष्णा आर द बेस्ट एग्जाम्पल. एंड दिस हिमालयन रिवर दे आर पेरेनियल रिवर, मतलब 12 महीने जो है वो फ्लो होते हैं. एंड पेनिनसुला रिवर मतलब नॉन पेरेनियल रिवर इज टोटली ड्राई एट द टाइम ऑफ समर सीजन. सी नेक्स्ट वन, फर्स्ट वन नेक्स्ट पार्ट वी आर गोइंग टू स्टडी अवर हिमालयन रिवर. तो बिफोर वी स्टार्ट विथ हिमालयन रिवर, अवर इंडस रिवर वैली. इंडस रिवर वैली इट्स वेरी ओल्ड वेन इन अवर इंडिया, दैट ओल्ड सिविलाइजेशन विच फ्लोरिश्ड इन अवर इंडिया, इट इज़ कॉल्ड हड़प्पा एंड मोहनजोदाड़ो. ये दो जो सिविलाइजेशन फ्लोरिश्ड हुए थे ऑन द इंडस रिवर वैली ओनली. सो इंडस रिवर वैली इज़ वेरी फेमस और इट्स अ वेरी वैल्यूएबल इन अवर इंडियन सेटलमेंट. सो इंडस रिवर इट्स अ सोर्स ऑफ रिवर इन द चाइना तिबेट. सी दिस रिवर इज ओरिजिनेटेड इन द चाइना. चाइना का जो तिबेट वाला पार्ट है वहाँ पे ये रिवर जो है वो ओरिजिन होती है. एंड द सोर्स ऑफ दिस रिवर इज द नियर लेक मानसरोवर.
मानसरोवर जो लेक है वहाँ से इसको स्टार्ट हो जाता है एंड इस एंटर्ड इन अवर इंडिया नियर गिलगिट, जो हमारे इंडिया में एंटर करेगी, इट्स फ्लोइंग इन द जम्मू कश्मीर एंड पंजाब एरिया। जैसे जैसे इंडिया में आएगी, जम्मू कश्मीर से होते हुए आगे पंजाब से होके पाकिस्तान में एंटर करेगी। सम ट्रिब्यूटरीज ऑफ इंडस रिवर आर चिनाब, सतलज, झेलम, रावी एंड बियास। सो मेन फाइव ट्रिब्यूटरीज आर देयर ऑफ दिस इंडस रिवर। सो सी हियर इन दिस मैप, मेन रिवर इंडस विथ इस ट्रिब्यूटरीज झेलम, चिनाब, रावी, बियास एंड सतलज, दीज ऑल आर ट्रिब्यूटरीज ऑफ दिस इंडस रिवर एंड दे फ्लोइंग इन द पंजाब एंड हरियाणा एंड फर्दर इज एक्सटेंड इन द पाकिस्तान एंड डिस्चार्ज इन द अरेबियन सी। अगर आप यहाँ पे देखोगे सी, इट्स अ वेरी क्लियर इंडस रिवर ओरिजन जो है वो यहाँ पे है। अगर आप देखोगे द ओरिजन ऑफ इंडस रिवर, वहाँ से इट्स एंटर्ड इन द इंडियन एरिया इन द जम्मू कश्मीर एंड आगे जाके ये रिवर जो है वो यहाँ से पाकिस्तान में एंटर करती है एंड दिस एरिया विच टोटली ड्रेन इंडस रिवर झेलम, चिनाब, रावी, बियास एंड सतलज, इट इज़ कॉल्ड फायू रिवर्स एंड फायू रिवर्स मीन्स पंजाब, पन मीन्स फायू एंड जाब मीन्स वाटर। सो दैट पंजाब एरिया इज मेड फ्रॉम फायू मेजर रिवर्स, दैट्स वाई इट इज़ कॉल्ड पंजाब। सो आगे जाके ये जो रिवर है वो पाकिस्तान में जाती है एंड इट्स द लॉन्गेस्ट रिवर इन पाकिस्तान, नॉट इन इंडिया, क्योंकि इंडिया में ये सिर्फ 2% है। इट्स मोस्टली सॉरी इट्स सोर्स ऑफ ओरिजन इन द चाइना, जहाँ पे वो 2% है। इन इंडिया नियर अबाउट 3% एंड रिमेनिंग जो 95% रिवर फ्लो होती है इन द पाकिस्तान। सो इट्स द लॉन्गेस्ट रिवर इन पाकिस्तान। नेक्स्ट वन, द इंडस रिवर ओरिजन इन द लेक मानसरोवर, इंडस एंटर इन इंडिया इन द लद्दाख सी, हियर द एरिया ऑफ लद्दाख एंड ये लद्दाख एरिया से इंडिया में एंटर करती है इन द जम्मू कश्मीर एरिया। रिवर सतलज, बियास, रावी, चिनाब एंड झेलम ज्वाइन इंडस नियर मिठानकोट सी, दिस ऑल फाइव रिवर्स दे ज्वाइन दिस इंडस रिवर इन द मिठानकोट पाकिस्तान एरिया एंड दे फ्लो साउथवर्ड एंड फॉल इन टू द अरेबियन सी। अगर आप ये वाला एरिया देखोगे तो ये आएगा अरेबियन सी एंड दिज ऑल रिवर्स फॉल इन टू द अरेबियन सी नियर द कराची ऑफ पाकिस्तान। टोटल लेंथ ऑफ इंडस रिवर 2900 किलोमीटर। अगर आप रिवर का ओरिजन से लेके अरेबियन सी तक देखोगे तो ये जो रिवर है वो 2900 किलोमीटर लेंथ है, बट ओनली 700 किलोमीटर लेंथ इन इंडिया एंड बाकी जो भी 2200 किलोमीटर है इट इज़ टोटली फ्लोइंग इन द पाकिस्तान। सो दैट्स वाई इंडस इज वन ऑफ द लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ द वर्ल्ड एंड इट्स द लॉन्गेस्ट रिवर इन पाकिस्तान। ओके सी, हड़प्पा एंड मोहनजोदाड़ो सिविलाइजेशन इज फ्लोरिश्ड इन दिस रिवर वैली एरिया। सम पार्ट ऑफ हड़प्पा एंड मोहनजोदाड़ो इन पाकिस्तान और कुछ जो पार्ट है वो हमारे इंडिया के अंडर आता है। नेक्स्ट वन, गंगा रिवर देखेंगे। दिस गंगा रिवर इज द लॉन्गेस्ट रिवर इन इंडिया बिकॉज फ्रॉम सोर्स ऑफ ओरिजन टू सोर्स डिस्चार्ज तक ये रिवर पूरी तरह से सिर्फ हमारे इंडिया में फ्लो होती है। सी द डिफरेंट फॉर्म ऑफ गंगा, फर्स्ट वन हियर, इट्स ओरिजन इन द ग्लेशियर एरिया, तो वहाँ पे वो पूरी तरह से स्नो कवर्ड है। सेकंड वन हियर, जिगजैग टर्न क्रॉस ऑफ गंगा रिवर। थर्ड यहाँ पे आप देखोगे द बेसिन ऑफ गंगा रिवर। सो दिस ऑल द फॉर्म ऑफ रिवर गंगा एंड इन अवर इंडिया गंगा रिवर इज कॉल्ड होली रिवर, पवित्र रिवर एंड ऑल द हिंदू टेम्पल्स दे आर लोकेटेड ऑन द गंगा रिवर बेसिन एरिया। अगर आप गंगा रिवर के बैंक पे देखोगे, वाराणसी, काशी, ये सारे हमारे जो टेम्पल्स है या हमारे जो भी होली प्लेसेस है दे लोकेटेड ऑन दिस गंगा रिवर एरिया। लेट्स सी गंगा रिवर इन डिटेल। सी हियर, गंगा हैविंग टू मेन हेड स्ट्रीम। गंगा का अगर आप देखोगे दो मेन हेड स्ट्रीम है, इट इज कॉल्ड अलकनंदा एंड भगीरथी। सी हियर, अलकनंदा एंड भगीरथी, द सोर्स ऑफ दिस अलकनंदा एंड भगीरथी इज गंगोत्री ग्लेशियर। गंगोत्री ग्लेशियर से आगे जाके दे बोथ मिक्सड विथ ईच अदर और वहाँ से आगे जाके वो क्या करते हैं,
गंगा रिवर बनती है एंड दिस गंगा रिवर सोर्स ऑफ ओरिजन टू बे ऑफ बंगाल. जब आप यहाँ पे देखोगे इन द बे ऑफ बंगाल द लेंथ ऑफ दिस गंगा रिवर इज नियर अबाउट 2700 किलोमीटर. सो इसका लेंथ जो है वो 2700 किलोमीटर एंड इट्स द लॉन्गेस्ट रिवर इन इंडिया. सो सम ट्रिब्यूटरीज ऑफ गंगा, सम ट्रिब्यूटरीज दे कम्स फ्रॉम नदर्न पार्ट, जहाँ पे आप देखोगे दैट घाघरा, गंडक, गोमती, ये है नॉर्थ साइड ट्रिब्यूटरीज एंड सदर्न साइड से आते हैं फ्रॉम डेक्कन पेनिनसुला प्लाटू. इट इज़ कॉल्ड सोन, बेटवा, चंबल. दीज ऑल आर ट्रिब्यूटरीज विच कम्स फ्रॉम साउथ इंडिया. एंड यमुना इज द लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी ऑफ गंगा रिवर. एंड यमुना के रिवर बेसिन पे हमारा जो आगरा है, आगरा एंड दिल्ली, दे आर लोकेटेड ऑन द यमुना रिवर, यमुना बैंक एरिया. एंड दे बोथ मिक्स्ड विथ ईच अदर हियर इन द अलाहाबाद. अलाहाबाद में गंगा और यमुना का कॉन्फ्लुएंस, इट इज़ कॉल्ड संगम होता है. एंड दिस गंगा एंड यमुना अगेन फर्दर एक्सटेंड थ्रू द बे ऑफ बंगाल. एंड लेट्स सी ओरिजन, द हेड वाटर ऑफ द गंगा इट्स कॉल्ड भगीरथी एंड इज फेड बाय द गंगोत्री ग्लेशियर. जो भगीरथी एंड अलकनंदा टू मेन हेड स्ट्रीम्स, दे बोथ ओरिजिनेटेड इन द गंगोत्री ग्लेशियर एंड आगे देवप्रयाग के बाद उनका जो है वो गंगा रिवर जो है वो बन जाती है. देन नेक्स्ट वन हियर, सी द गंगाज हेड वाटर ऑफ द गंगा आर द भगीरथी एंड भगीरथी इज फेड इन द गंगोत्री ग्लेशियर एंड इट्स जॉइंग टू द अलकनंदा एट देवप्रयाग. और वो आगे देवप्रयाग में अलकनंदा से ज्वाइन होने के बाद इट इज़ कॉल्ड गंगा. नाउ गंगा हैज इट्स मेन ट्रिब्यूटरीज, इट इज़ कॉल्ड घाघरा, गंडक एंड कोसी. द सोर्स ऑफ दिस थ्री रिवर्स आर हिमालय एंड द मेजर रिवर यमुना अराइजिंग फ्रॉम यमुनोत्री ग्लेशियर. इट इज़ ऑल्सो अ ट्रिब्यूटरी ऑफ गंगा एंड इज ज्वाइन गंगा नियर अलाहाबाद. देन अदर ट्रिब्यूटरीज लाइक चंबल, बेटवा, सोन, इट्स कम फ्रॉम पेनिनसुला प्लाटू एंड ज्वाइन गंगा. एंड दिस गंगा इज ज्वाइन बाय ब्रह्मपुत्रा एंड फ्लो थ्रू द बांग्लादेश. सी हियर दिस गंगा एंड हियर ब्रह्मपुत्रा, दे बोथ ज्वाइन विथ ईच अदर एंड इज ड्रेन द एरिया ऑफ बांग्लादेश और लास्ट में जाके ये बे ऑफ बंगाल में डिस्चार्ज हो जाती है. सी द गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा दे बोथ फॉर्म लार्जेस्ट डेल्टा एंड दिस इज कॉल्ड सुंदरबन डेल्टा. अगर आप देखोगे दैट सुंदरबन डेल्टा इज फेमस फॉर व्हाइट टाइगर. द स्पेशियस ऑफ व्हाइट टाइगर इज फाउंड इन द सुंदरबन डेल्टा एरिया. तो यहाँ पे व्हाइट टाइगर है एंड दिस इज द डेल्टा ऑफ गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा. इट इज कॉल्ड सुंदरबन. ये जो सुंदरबन क्यों कहा जाता है बच्चों, क्योंकि सुंदरी ट्रीज दे फाउंड हियर, दैट्स वाई इट इज कॉल्ड सुंदरबन. देन द लेंथ ऑफ द गंगा इज नियर अबाउट 2500 टू 2700 किलोमीटर एंड इट्स डेवलप लार्ज मीएंडर्स. नाउ वॉट इज द मीनिंग ऑफ मीएंडर्स? सो मीएंडर्स मीन्स रिवर इज नॉट फ्लोइंग स्ट्रेट, रिवर इज फ्लोइंग इन द क्रिस क्रॉस वे. सो दैट क्रिस क्रॉस टर्निंग इज कॉल्ड मीएंडर्स. ओके क्लियर? सी द पिक्चर ऑफ दिस डेल्टा, डेल्टा जो फॉर्म किया है गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा रिवर ने. सो स्टूडेंट्स क्लियर? लेट्स सी द डिटेल इन्फॉर्मेशन अबाउट द गंगा रिवर. टोटल लेंथ दिया है 2500 किलोमीटर. देन नेक्स्ट वन ओरिजन प्लेस गंगोत्री ग्लेशियर, मेन ट्रिब्यूटरीज यमुना, सोन, कोसी, गंडक, ये जो ट्रिब्यूटरीज है एंड मेन सिटीज विच आर लोकेटेड ऑन द बैंक ऑफ गंगा. तो अलाहाबाद, वाराणसी, पटना, मिर्ज़ापुर, कानपुर, दिज ऑल मेन सिटीज आर लोकेटेड ऑन द गंगा बैंक और गंगेटिक बैंक. अभी नेक्स्ट रिवर देखेंगे दैट इज कॉल्ड ब्रह्मपुत्रा रिवर. अगेन ब्रह्मपुत्रा रिवर सोर्स ऑफ ओरिजन चाइना, ये जो रिवर है वो चाइना में ओरिजन होती है. एंड सी हियर द मैप ऑफ ब्रह्मपुत्रा रिवर, द ओरिजन सोर्स ऑफ ब्रह्मपुत्रा रिवर इन तिबेटियन प्लाटू चाइना व्हेन इज फ्लोइंग इन द सेम ईस्टर्न डिरेक्शन हियर इट्स कम्स और इट्स एंटर्ड इन इंडिया. अगर आप ये वाला पार्ट देखोगे यहाँ से यू टर्न लेके इंडिया में आती है एंड इज कनेक्ट विद द गंगा रिवर एंड इज टर्मिनेट इन द बे ऑफ बंगाल. सी द सोर्स ऑफ ब्रह्मपुत्रा रिवर इन द तिबेट ईस्ट ऑफ मानसरोवर, सेम द नियर ऑफ इंडस रिवर ब्रह्मपुत्रा रिवर ऑल्सो ओरिजिनेट. दिस रिवर फर्स्टली फ्लो इन द ईस्ट डिरेक्शन parallel to the Himalayan ranges and is
take U-turn and entered in India. Firstly, it's totally flowing in the parallel with the Himalaya eastern side, and near Namcha Barwa, it's totally take U-turn and entered in our India in the Arunachal Pradesh area. और आगे जाके वो क्या करेगी, गंगा के साथ ज्वाइन हो जाएगी. एंड ट्रिब्यूटरीज ऑफ ब्रह्मपुत्रा, दिबांग, लोहित, सम ट्रिब्यूटरीज, एंड दे फॉर्म रिवरलाइन आइलैंड. इट इज कॉल्ड माजुली रिवरलाइन आइलैंड, दे फॉर्म्ड बाय ब्रह्मपुत्रा रिवर. सी द यू टर्न, ये वाला जो यू टर्न हमारी ब्रह्मपुत्रा रिवर ने लिया था एंड एंटर्ड इन द इंडियन एरिया. द ब्रह्मपुत्रा रिवर ओरिजिनेटेड इन द तिबेट वेरी क्लोज टू द इंडस रिवर. सी द सोर्स ऑफ इंडस एंड ब्रह्मपुत्रा बोथ ओरिजिनेटेड इन द मानसरो इन द तिबेटियन एरिया, एंड ब्रह्मपुत्रा एंटर इंडिया इन अरुणाचल प्रदेश एंड इज फ्लोइंग इन द आसाम एंड अरुणाचल प्रदेश. द ट्रिब्यूटरीज दैट जॉइन दिस ब्रह्मपुत्रा आर दिबांग, लोहित एंड केनुला, द ट्रिब्यूटरीज ऑफ ब्रह्मपुत्रा रिवर. द ब्रह्मपुत्रा हैज अ ब्रेडेड चैनल इट्स एंटायर लेंथ इन आसाम टू फॉर्म मेनी रिवराइन आइलैंड. Unlike other North Indian river, Brahmaputra is marked by huge deposit. At the time of flowing, Brahmaputra brought lots of deposition, and that's why they deposited this all material on the Sundarban deltic area. See, now next one we are going to study Peninsula rivers. Peninsula river means south rivers. They originated in the Peninsula plateau. So, सबसे पहले देखो यहाँ पे. फर्स्ट वन दिस गोदावरी रिवर, सेकंड वन कृष्णा रिवर, कावेरी रिवर एंड हियर महानदी. ओके, ये है ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स एंड वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स नर्मदा एंड तापी. सो दैट ट्रॉपिक ऑफ कैंसर डिवाइडेड अवर इंडिया इन टू पार्ट. नदर्न पार्ट इज कॉल्ड नॉर्थ इंडिया एंड सदर्न पार्ट इज कॉल्ड साउथ इंडिया. सो हिमालयन रिवर्स दे आर फ्लोइंग इन द नॉर्थ इंडिया एंड that peninsula rivers they are flowing in the south india. So first one, see the characteristics of peninsula rivers. The major river of the peninsula is mahanadi, see here mahanadi. Second one godavari, here godavari. Third one krishna, krishna river is here. And fourth one kaveri, kaveri river is here. So they are flowing in the east direction. These four rivers, they are flowing in the east direction and drain in the Bay of Bengal. ये वाला जो Bay of Bengal है वहाँ जाके drain हो रहे हैं. And two peninsula rivers, they are flowing in the western side, that is called Tapi and Narmada. See, Tapi here and Narmada here, and they both are drain in the Arabian Sea. The drainage basin of the peninsula river are small. Yes, जहाँ पे हमने देखा था that Brahmaputra river's length, गंगा रिवर नियर अबाउट 2500-600, इंडस रिवर 2900 किलोमीटर लेंथ. सो कंपेयर टू हिमालयन रिवर्स, पेनिनसुला रिवर्स आर वेरी स्मॉल इन साइज. ये जो रिवर्स फ्लो होती है उनकी साइज जो है वो बहुत ज़्यादा कम है. एंड नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, दिज रिवर्स आर सीजनल रिवर्स, मीन्स एट द टाइम ऑफ समर सीजन दे टोटली ड्राई, एंड एट द टाइम ऑफ मानसून सीजन दे रिसीव्ड वाटर फ्रॉम रेनफॉल, और पानी जो है वो उनको मिल जाता है. सी फर्स्ट वन वी विल स्टडी और वी विल डिस्कस अबाउट द नर्मदा रिवर. नर्मदा रिवर इज ओरिजिनेटेड इन द मध्य प्रदेश. मध्य प्रदेश का जो एरिया है इट इज कॉल्ड अमरकंटक. अमरकंटक एरिया से ओरिजिन होती है, एंड दिस रिवर इज फ्लोइंग इन द मध्य प्रदेश एंड गुजरात एंड इज डिस्चार्ज इन द अरेबियन सी. सी हियर इन दिस मैप द ओरिजिन और द सोर्स प्लेस ऑफ नर्मदा रिवर, and this river is totally flowing through the Madhya Pradesh and Gujarat and is discharged or drained in the Arabian Sea. The Narmada is in the Amarkantak Hill in the Madhya Pradesh. The river flow toward the west through Rift Valley. The Narmada Basin cover parts of Madhya Pradesh and Gujarat. Yes, so this river is flowing through Rift Valley and is flowing in the Madhya Pradesh and Gujarat area and drain in the Arabian Sea. Narmada is very short and the tributaries of Narmada also very short, and they join Narmada with the right angle. When we see this map here, mostly the rivers they join these tributaries of Narmada river, they join this main river from right angle only. See,
The river travel only 1,312 kilometer. The length of Narmada river only 1,300 kilometer. And the major tributaries are Banjar river, Barna river and Tawa river. These are the tributaries of Narmada river. And let's see, this is the marble rocks. This river is flowing through the marble rocks and river made waterfall. It is called Dhuadhar falls. Ye jo two basic, jo main characteristics hai. The rising in the Amarkantak and these marble rocks ke through kya hoti hai, they form gorges and flowing through the marble rock, and this rift valley formed due to a faulting, and this is called Dhuadhar fall, which located on the Narmada river. Next one, Tapi river. Tapi river, again the source of Tapi river, save in the Madhya Pradesh. Tapi river also running parallel through the Narmada. जैसे जैसे नर्मदा फ्लो होती है उसके साउथ में तापी भी सेम डिरेक्शन से फ्लो होती है. एंड तापी रिवर ऑल्सो ड्रेन इन द अरेबियन सी. एंड कंपेयर टू नर्मदा रिवर द लेंथ ऑफ तापी रिवर इज शॉर्ट. अगर आप देखोगे, सी हियर द रिवर इन इंडिया तापी, द तापी ओनली लेंथ 724 किलोमीटर, 724 किलोमीटर लेंथ ऑफ दिस तापी रिवर, एंड इज टर्मिनेट इन द Bay of is terminate in the Arabian Sea, and this river Betul originated in the Betul Madhya Pradesh, flowing through the Madhya Pradesh, Gujarat and Maharashtra also. So these three states covered by this Tapi basin, and the most west flowing rivers are some other west flowing rivers are Sabarmati, Mahi, Bharatpuzha and Periyar. See next one, major rivers in the peninsula. Largest river of peninsula, this Godavari river, and Godavari river ko bhi hum kahenge Dakshin Ganga, because compared to Ganga river, after Ganga, second largest river in India, it is called Godavari and is flowing in the peninsula plateau, that's why it is called Dakshin Ganga also. So let's see Godavari river. See here in the map, Godavari river origin here in the Nashik district. नाशिक में जो है वो उसका ओरिजिन होता है नियर त्र्यंबकेश्वर. एंड गोदावरी बिगिन फ्रॉम द नाशिक एंड इज फॉर्म लार्जेस्ट पेनिनसुला रिवर. सी इट्स स्टार्टेड और इट्स ओरिजिनेटेड इन द वेस्टर्न पार्ट एंड इज टोटली फ्लोइंग इन द ईस्ट साइड. सो इट्स कवर्ड लार्ज पार्ट ऑफ पेनिनसुला प्लाटू. इट्स अ लार्ज बेसिन कवर मोस्ट पार्ट ऑफ महाराष्ट्र. सी इट्स ड्रेन महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, ओडिशा and Andhra Pradesh, and is drained in the Arabian Sea, is drained in the Bay of Bengal. The tributaries which join this Godavari are Purna, Vardha, Pranahita, Manjra, Vainaganga and Painaganga. These are the tributaries of Godavari river. So Godavari river, source of origin in the Nashik, Trimbakeshwar. This river drain Maharashtra, Madhya Pradesh, Odisha and Andhra Pradesh, and Vardha, Purna, Pranahita, Manjra, Vainaganga, Painaganga, these all are tributaries of Godavari. Because of the length and area it's cover, it's second largest river, and that's why it is also known as Dakshin Ganga. See, because of its length and the area it covers, it is also known as Dakshin Ganga. Godavari drain into the Bay of Bengal, and lastly Godavari river, it's a drain in the Bay of Bengal. So next one, it's a biggest river in South India. See here the catchment area of Godavari river. This is the catchment area of Godavari, and this is the biggest river of South India. Trimbakeshwar, Nashik district of Maharashtra. Length of the Godavari river near about 1400 kilometer, matlab Trimbakeshwar Nashik to Bay of Bengal near about 1400 kilometer length of this river, and in Maharashtra 694 kilometer, in Andhra Pradesh 767 kilometer, and in Telangana and Andhra Pradesh 653 or 114 kilometer flow of this Godavari river. So students, next rivers we will discuss in our next lecture. Thank you.